जो घुटने हैं तो उनके ये घुटनों के अंदर ये आ गया है, ये हड्डियों के अंदर इसको बोलते हैं बोन कम हो जाना। तो अब इसकी यही पहचान है कि अभी 4 उंगलियां ये नीचे जा रही है। ये जब ये घुटने जमीन से टच हो जाते हैं तो उसको कहते हैं घुटने बिल्कुल लेवल के अंदर है। अभी इनके लिए अपने को एक्सरसाइज है वो करनी है, जितनी एक्सरसाइज करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। घुटने में जो हार्ड चीज़ रखनी है, सॉफ्ट नहीं रखनी है, तकिया या पिल्लो या कपड़ा नहीं रखना है। चाहे तो अपना हाथ ऐसे रखो और या भले कोई लोटा या कटोरी रख के भी अपन इसको दबाओ, हाथ नीचे दबाओ जोर से, ये ऐसे रोज अगर थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज करी जाएगी तो ये चीज बिल्कुल एक्यूरेट हो जाएगी। अब इनके समझ के दोनों ही घुटने मतलब इन्हीं के उम्र वाले बाबूजी के जैसे उम्र वालों को अपन देखेंगे तो ये घुटने सबके नीचे जमीन से टच चिपक जाते हैं। जब तक ये घुटने जमीन से टच हो रहे हैं जब तक समझो अपने घुटने बढ़िया है। जब इन घुटनों के अंदर गेप आने स्टार्ट हो जाता है जिसको बोलते हैं एडिनल बोन वगैरह सूखना चालू हो जाता है तो ये स्थिति ऐसी आ जाती है। तो एक तो ये है, और ऐसे कोई भी कपड़ा सूती चुन्नी या दुपट्टा लिया ऐसे, फिर इसको आपने घुटने को इस तरीके से यहाँ से यूं टाइट हल्का सा खींच के 10 मिनट डेली ये आप बनवा लेना। ये अभी अपने पास में कपड़ा थोड़ा छोटा है, घर पे आप चाहे तो कपड़ा बड़ा ले लेना। तो इससे दोनों घुटने जो है ये टाइट और बीच में कपड़ा रख के ऐसे बांधना है। बिल्कुल कोई भी कपड़ा ऐसे लिया और ऐसे भी 10 मिनट रोज बनना है और एक कपड़ा हल्का सा यहाँ भी अपन लगा सकते हैं। एक तो ये एक्सरसाइज है। जिस दिन अपने घुटने की जमीन से टच हो जाए, इस सब चीज के अंदर कम से कम 1 महीना 20 दिन ये अपने को एक्सरसाइज को बराबर करानी है। महीने 20 दिन की एक्सरसाइज में ही ये इंप्रूवमेंट आएगा। अब आप हल्का सा बिल्कुल फ्री रखो, ऐसे रिलैक्स, हल्का सा बिल्कुल फ्री, यूज ढीला, बस ये बस ये। अब ये पैर ऐसे, अब इस पैर को पकड़ लो बहुत जरा, रिलैक्स, ढीला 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 ढीला, बिल्कुल फ्री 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 है मैंने, फ्री फ्री फ्री, बस ये। अब ये पैर सीधे करो, एक हल्की सी झंझट का एहसास करो कहाँ तक आती है। बस खाली एक प्रेशर है, एक अलावा नहीं हो रही, बस ये एक्टिव कर रहे हैं आप है। क्योंकि घुटने की जो हड्डियां हैं थोड़ी थोड़ी सूखना शुरू हो रही है और थोड़ी चिकनापन के लिए जो भी आप दवाएं वगैरह दे रहे हो वो आप देता रहिए। और मैं कुछ दवाएं लिख के दे रहा हूँ वे बहुत जरूरी है, वे खास की तकलीफ के लिए ही है। ये एक्सरसाइज है। अब आप बैठो, बस ये बस। अब दबाओ हो रहा या कसरत आपके घर करनी है, बैठ के भी कर सकते हैं, दोनों पैरों में बैठ के भी कर सकते हैं और लेट के भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। ठीक है, एक तो ये एक्सरसाइज बहुत ज्यादा जरूरी है। और हल्का हल्के जैसे यूं बैठे, यूं बैठ के अब आप थोड़े से आगे आओ और आगे आ जाओ, ये, फिर पीछे बैठो, फिर सर दो, ये, फिर आगे आओ। ये थोड़ी थोड़ी अगर अपन घर पे भी प्रैक्टिस करें तो ये 100% ये ठीक हो जाएंगे। लेकिन थोड़ा सा ये कि दर्द तो होता है, लेकिन अभी ठीक है, भगवान की दया से ये कह सकते हैं कि शरीर में जान है। तो थोड़ी थोड़ी अगर बुजुर्ग अवस्था के अंदर, जैसे आपने देखा हो कई जने सुबह वॉक के टाइम में वॉक करने जाते हैं सुबह सुबह उठ के, तो वॉक इसलिए जरूरी होती है कि इसलिए बोलते हैं बुढ़ापे के अंदर दिक्कत नहीं आता। अब बुजुर्ग अवस्था है तो इस एज के अंदर थोड़ी सी अगर ये एक्सरसाइज, अगर पैदल चलो तो भी ज्यादा बढ़िया है, नहीं चला जाए तो आप जो जमीन में पैर टिकाया, अब आप आगे आओ और सर को, ताकि ये हिप्स जो है ये इससे टच हो, ये आगे आ जाओ, ये। और एक जने को थोड़ा सा मेहनत, आप किसी को भी, बच्चों को या कोई भी आप घर में एक जना मेहनत करो,
और जब भी मेरे पास में आते हो तो उसी को लेके आओ जो एक बार एक्सरसाइज समझ चुका हो, है ना।